दोस्तों इस तरह से आता है आपका इग्नू का सर्टिफिकेट कोई भी जब आप कोर्स कंप्लीट करते हैं, चाहे यूजी चाहे पीजी। जैसे मैंने पीजी मास्टर अपना एमए कंप्लीट कर लिया है और मेरा सर्टिफिकेट आ गया है। देखिए इसके अंदर से निकलेगा। पोस्ट ऑफिस वाले ने कॉल किया कि सागर आपका कुछ इग्नू से आया हुआ है। बोले यार भेजिए, तो वो आए तो फिर मैंने देखा ये सर्टिफिकेट था मास्टर का। जैसे यहाँ पे लिखा है ये आपको 2 मिलेंगे। पहला एक आता है आपका प्रोविजनल, ठीक है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट, एंड दूसरा आपको मिलता है यहाँ पे मार्कशीट, चाहे आप यूजी करते हो चाहे पीजी। जैसे कि यहाँ पे मेरा लिखा हुआ भी है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए मास्टर ऑफ आर्ट्स पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे कि मेरा एमए कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आपका सर्टिफिकेट आता है इग्नू का। और जैसे ही आपका मतलब आपका आएगा जब भी, मैं एक डिटेल वीडियो इसके ऊपर बना दूंगा, ठीक है। बाय।